السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا رمضان المبارك آخری عشرہ آخری دس دن اور وداعی ایام وداعی دن جن میں ہم اور آپ داخل ہو چکے ہیں. آخری عشرے کا آج کا یہ جمعہ جمعۃ الوداع وداعی جمعہ الوداع جمعہ کے طور پر ہمارے اپنے درمیان میں معروف ہے. یقیناً کسی حبیب اور محبوب اور کسی رفیق اور کسی عزیز کی آمد انسان کے لیے اس کے لیے خوشی اور مسرتوں کا باعث بنتی ہے. اسی طرح اس کی جدائی, اس کی روانگی, اس سے علیحدگی ایک صدمے کا, رنج کا اور غم کا باعث بنتی ہے. رمضان مبارک ایک مسلمان بندے کو کیوں نہ عزیز ہو, کیوں نہ محبوب ہو اور کیوں نہ حبیب اور پسندیدہ ہو. کیونکہ رمضان آتا ہے تو اپنے ساتھ بے شمار رحمتوں اور برکتوں کو اور مغفرت کے خزانوں کو لے کر آتا ہے جو امت مسلمہ کے اوپر اونڈیل دیتا ہے. اس کے بے شمار احسانات ہیں, رمضان کے احسانات بے شمار احسانات ہیں ہر امت مسلمہ کے ہر اس فرد و بشر پر جس نے رمضان مبارک کا احترام کیا, رمضان المبارک کا اہتمام کیا, اس کے حقوق کو ادا کیا. وہ رمضان المبارک کا مہینہ اس کے لیے آتا ہے تو رحمتوں, بخشش و مغفرت, جنت کی بشارت اور جہنم سے آزادی اور جہنم سے چھٹکارے کا مژدہ اور بشارت اور خوشخبری کے ساتھ وہ پھر اس سے جدا ہوتا ہے. یہی رمضان مبارک کی خاص خصوصیت جو بتائی گئی ہے کہ کعبۃ اللہ بڑی عظمتوں والا ہے, بیت اللہ شریف بڑی عظمتوں والا ہے. محض اس پر پڑھنے والی بندے کی ایک نظر, جو بندہ بیت اللہ پر ڈالتا ہے تو ایک نظر بیت اللہ پہ ڈالنا اس کے نام اعمال میں لمحے کے اعتبار سے, ہر ساعت اور سیکنڈ کے اعتبار سے اس کی نیکیوں کے خزانے میں اضافے کا سبب اور ذریعہ بنتا ہے. تو بیت اللہ کی بھی نوازشات, بخششیں اور عنایتیں ہیں, لیکن بندے کو بیت اللہ تک جانا پڑتا ہے, کعبۃ اللہ تک پہنچنا پڑتا ہے. کعبے کا جب دیدار کرے گا تو کعبے پر پڑنے والی ہر نظر اس کے نام اعمال میں نیکیوں کے اضافے کا سبب اور وہاں پر ادا کی جانے والی نمازیں بڑے اجر و ثواب کا باعث, وہاں پر کی جانے والی نیکیاں بڑے بڑے اجر و ثواب کا باعث بنتی ہیں.
لیکن یہ بات ذہن نشین رہے کہ بندے کو کعبۃ اللہ تک چل کر اسے جانا پڑتا ہے، اس کے لیے بھی اسے بڑی مشقتوں کو اٹھانا پڑتا ہے، سفر کی صعوبتیں، سفر کی تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں، طویل سفر، ساتھ ساتھ زاد راہ، مال کا خرچ، یہ سب اخراجات اور یہ سب خرچہ اور محنت و مشقت کے بعد بندہ تب کہیں جا کر کعبۃ اللہ کے پاس پہنچتا ہے تو کعبے کی سرفرازیاں اس کے لیے ہوتی ہیں۔ لیکن اسی طرح اور دیگر بھی آپ وہ مقامات جن مقامات پر جانے پر اجر و ثواب کی زیادتی، عبادتوں کی ادائیگی پر اجر و ثواب کی زیادتی کے وعدے کیے گئے، ان مقامات تک پہنچنا پڑتا ہے، لیکن رمضان المبارک کی یہ بات اس کے لیے یہ خاص ہے اور یہ خصوصیت ہے رمضان المبارک کی کہ بندے کو چل کر کہیں جانا نہیں پڑتا، بلکہ رمضان چل کر خود اس کے پاس آتا ہے، رمضان چل کر خود اس کے پاس پہنچتا ہے اور پھر اس کو سرفراز کرتا ہے۔ یہ عنایتیں، یہ برکتیں، یہ سرفرازیاں رمضان المبارک کے مہینے کی کرم فرمائیاں ہیں۔ کیوں نہ رمضان المبارک کا مہینہ ایک بندے مومن کے لیے عزیز ہو، محبوب ہو اور پسندیدہ ہو۔ یقیناً اس محبوب اور اس عزیز تر اور اس محسن کی آمد خوشی کا جہاں پر باعث ہوتی ہے کہ بندہ جب اس کی عنایتوں اور برکتوں پر نظر ڈالتا ہے تو اس کی طبیعت میں اس کی روح مچلنے لگتی ہے، روحانی خوشی حاصل ہوتی ہے، دلی مسرت اور دلی خوشی حاصل ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد بھی فرمایا کہ رمضان المبارک کی عظمتوں کو بیان فرماتے ہوئے کہ اگر رمضان کیا ہے اگر میری امت جان لے، یعنی اس کی عظمتیں، یہ برکتیں، اس کی نوازشات، اس کی سرفرازیاں رمضان المبارک کے مہینے کی۔ فرمایا کہ رمضان کیا ہے اگر یہ میری امت کو پتہ چل جائے تو میری امت تمنا کرنے لگے کہ رمضان صرف ایک مہینہ نہیں بلکہ سال تمام رمضان ہو جائے، یعنی اس کی ایک ایک ساعت اور ایک ایک گھڑی، ایک ایک لمحہ اتنی عنایتوں اور اتنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں اور بخشش کا سبب اور ذریعہ بنتا ہے کہ روزانہ رمضان مبارک کے ہر دن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کئی ایک لوگوں کو جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے۔ رمضان کا ہر دن آتا ہے تو بے شمار لوگوں کو جہنم سے آزادی کے اور جہنم سے چھٹکارے کی بشارتیں اور خوشخبریاں دے دی جاتی ہیں۔ ہر دن رمضان المبارک کے ہر آنے والے دن میں یہ اہتمام ہوتا ہے۔ پھر رمضان گزرتے گزرتے رمضان کے جہاں پر تین حصے نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائے کہ تین طرح کے رمضان المبارک، پہلا عشرہ، دوسرا عشرہ، تیسرا عشرہ، پہلے 10 دن، دوسرے 10 دن اور تیسرے 10 دن۔ یہ عنایتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو رحمتیں اور عنایتیں ہیں ان کو یوں اس طرح سے تقسیم کر کر کے بندے کے اندر ذوق اور شوق اور رغبت کا اضافہ ہو۔ ایک چیز ہوتی ہے کہ وہ ایک رحمت ہی ہوتی ہے لیکن اس کو ایک بیان کر دیا جائے کہ یہ رحمت ہے، تو پھر بندہ پہلا عشرہ جس طرح سے بتایا گیا، اولہ رحمہ، پہلا عشرہ رحمت کا عشرہ، پہلے 10 دن۔ اگر پورا رمضان رحمت ہی رحمت بتا دیا جائے تو بندہ ایک 10 دن تک وہ رحمتوں کے حصول کے لیے کوشاں رہتا ہے، پھر اس کے بعد بولتا پھر آگے بھی بھائی جی رحمت ہی رحمت ہے تو رحمت کے لیے تو میں نے 10 دن محنتیں کر لی ہے۔
तरह तरह के उसे ख्यालात आते हैं। फरमाया कि औसतुहु मग़फ़िरा, फिर वहाँ पर एक चेंज ले आया गया, एक हल्का सा चेंज, वो भी गरचे अल्लाह की रहमत ही है, लेकिन वो चेंज है वो कि बंदे के अंदर रग़बत का इजाफा हो, अमल करने का ज़ौक और शौक मज़ीद बढ़े उसके अंदर, जो तगोदो अल्लाह की रहमत के हुसूल के लिए कर रहा था वो तगोदो में कमी ना आने पाए बल्कि मज़ीद इजाफा हो। तो फरमाया कि उसका दरमियानी अशरा, दूसरे 10 दिन जो है वो मग़फ़िरत के 10 दिन हैं। फिर मज़ीद आगे, जब मग़फ़िरत बंदे को मिल ही जाती है, जब मग़फ़िरत मिल ही जाती है तो उसे मग़फ़िरत मिलने पर जहन्नम से आज़ादी तो मिल जाती है, मग़फ़िरत हो गई तो गोया जहन्नम से आज़ादी हो गई उस। लेकिन मज़ीद फरमाया कि दरमियानी अशरा, दरमियानी 10 दिन मग़फ़िरत के हैं, तो फिर आखिरी 10 दिनों में बंदे के अमल में कोई कोताही ना आ जाए तो फरमाया व आखिरुहु इत्कुम मिनन नार, रमज़ान के जो आखिरी 10 दिन, आखिरी अशरा और आखिरी दहा है वो जहन्नम से आज़ादी का है। एक टेस्ट चेंज करने की जो बात होती है जी, कोई भी बंदा किसी भी मामले में कुछ इख्तियार करता है, लिबास का, खाने पीने का, ये दूसरी उसकी अपनी पसंदीदा चीज़ों के लिए जो उसके अंदर रग़बत का एक तसलसल रहता है उसकी बरकरारी के लिए गोया नबी पाक सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की ये हिकमतें मालूम होती हैं कि फरमाया कि आखिरी अशरा, आखिरी 10 दिन जहन्नम से आज़ादी के, अल्लाहु अकबर के बंदे के अमल की जो जस्तजू है उसमें कमी ना आए, उसमें मज़ीद इजाफा ही होता रहे, वो तसलसल जारी रहे, बंदा अल्लाह की रहमत के लिए कोशां रहा, अल्लाह की मग़फ़िरत को पाने के लिए मेहनत और जस्तजू करता रहा, फिर अपनी गर्दन को जहन्नम से आज़ादी दिलाने के लिए बड़े जज्बे के साथ में मेहनत और मशक्क़त के साथ इबादतें करता रहा कि मेरी गर्दन जहन्नम से आज़ाद, मेरी गर्दन को जहन्नम से आज़ादी मिल जाए। वो सिलसिला उसका इबादत का चलता रहे कि रमज़ान का महीना आए। अल्लाहु अकबर, इस माह मुबारक में जहाँ पर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर दिन जब रमज़ान आता है तो उसके हर दिन पहली रमज़ान से अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे पर इनायतों, अपनी रहमतों और अपनी बख्शिश और मग़फ़िरत की ऐसी बरखा बरसाता है कि रोज़ाना रोज़ाना अल्लाह तबारक व तआला हज़ारों लोगों की मग़फ़िरत फरमाकर जहन्नम से आज़ादी अता फरमाता। लेकिन जब यह सिलसिला चलता चलता जी चलता हुआ जब आखिरी अय्याम रमज़ान के आखिरी दिनों में दाखिल होता है, इबादतों में इजाफा आना है, इबादतों में ज़्यादती होना है, इबादतों में इजाफा होना है, अल्लाह के खुश नसीब बंदे उनकी वो चुनिंदा और मुख्तार अल्लाह के इख्तियार करदा और चुनिंदा जो बंदे उनकी इबादतों में इजाफा भी हो जाता और इजाफा मकसूद भी अल्लाह तबारक व ताला, शरीयत में मशरू भी है इजाफा, जो आज हम उम्मत मुस्लिमा की अमूमी हालत है, आम रोना जो है वहाँ इबादतों में कमी वाक़े होती है, लेकिन शरीयत में मशरू और पसंदीदा जो है, मशरू यानी शरीयत में जिसको मुरव्वज किया, शरीयत में जो निज़ाम बनाया गया है, शरई जो मामला हो जाता है मशरू कहते हैं उसको, और मशरू ये है कि इबादतों में इजाफा हो रमज़ान का जब आखिरी अशरा आए। लेकिन उम्मत मुस्लिमा की जो अमूमी हालत हम आज हमारी उम्मत मुस्लिमा के ख़वातीन की, नौजवानों की जी, ये बिल्कुल बरअक्स है उसके, जो कुछ इबादतों का अहतमाम पहले अशरे में जो कुछ हुआ
वो किधर की चला गया। उसमें ऐसी कमी आई कि रमज़ान गैर रमज़ान नहीं बल्कि गैर रमज़ान में तो कुछ, फिर भी कुछ अल्लाह की तरफ लौ लगने, अल्लाह की तरफ बंदे की लौ लगने और इबादतों के अहतमाम और तकवा शियारी की कैफियत महसूस होती है। लेकिन रमज़ान के आखिरी अय्याम और आखिरी अशरा आता है तो ये माशरा जो मुसलमानों का माशरा है अपने आप को बाज़ारों की नज़र कर देता है। बाज़ारों की नज़र, पहले कुछ अरसा पहले तक महज बाज़ार ख़रीदारी और ख़रीदो फरोख्त का मरकज़ थे, लेकिन आज बाज़ार और ख़रीदो फरोख्त के नाम पे फहश मुनकरात और बेहयाइयों को प्रमोट किया जा रहा है और फिल्मी सितारों को, उन बेहयाओं को और हया को दागदार उम्मत मुस्लिमा की ख्वातीन की हया को दागदार करने की एक नापाक कोशिशों का सिलसिला शुरू हुआ। कोई और नहीं, अपनों के हाथों से ये सब कुछ किया जा रहा है। दुनिया कमाने के लिए साल भर बेशुमार जतन करने वाले कर रहे हैं, करते हैं वो भी, लेकिन रमज़ान में शैतान के हाथों ऐसे आलयकार शैतान के हाथों बन रहे हैं, शैतान के हाथों ऐसे आलयकार बन रहे हैं कि फिर शैतान के रविश पर चलकर मुसलमानों के दरमियान में बेहयाई को फ़रोग दे रहे हैं। इन्नल लदीना युहिब्बून अन तशीअ अल फाहिशतु फिल लदीना आमनू लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया कलाम पाक में, बेशक जो लोग इस बात को चाहते और पसंद करते हैं, अन तशीअ अल फाहिशतु फिल लदीना आमनू, के ईमान वालों के अंदर फाहिशा बेहयाई फैले, बेहयाई को प्रमोट करें, वो इस बात को पसंद करते हैं कि ईमान वालों के दरमियान में बेहयाई को शाये करें फैलाएं। अल्लाह पाक ने फरमाया लहुम अज़ाबुन अलीमुन फिद दुनिया वल आखिरा, याद रखना उनके लिए दुनिया में भी और आखिरत में भी दर्दनाक अजाब मिलने वाला, दर्दनाक अजाब मिलने वाला। तो आज यकीनी तौर पर जहां पर यह बात मुसल्लम ये बात बताई जाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जो इरशाद मुबारक है, खैरुल बुकाई मसाजिदुहा, रुए ज़मीन के सबसे बेहतरीन हिस्से, रुए ज़मीन के सबसे बेहतरीन हिस्से जो है, सबसे खैर वाली जगह, सबसे बेहतर जगह रुए ज़मीन पर पाई जाने वाली मस्जिदें हैं, मसाजिदुहा। ज़मीन पर जो मस्जिद है वो मस्जिद सबसे बेहतर जगह है। अल्लाहु अकबर, उसके कंपैरिजन पर, उसके तकाबुल में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो शर्रुल बुका, रुए ज़मीन का सबसे शर वाली जगह, रुए ज़मीन का सबसे शर वाला मकाम, सबसे बुरा मकाम, सबसे बेहतर मकाम बता दिया गया कि कौन सा है, और सबसे बुरे मकाम को बताया जा रहा है वशर्रुल बुकाई अस्वाकुहा, रुए ज़मीन की सबसे बदतरीन जो सबसे बुरी जगह है रुए ज़मीन पर पाए जाने वाले बाजार। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का यह इरशाद मुबारक, यह इसी तरह के बाजारों की नौईयत जो है आकाए पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की निगाह नबुवत के सामने थे। बाजार के नाम पर यह सब कुछ फहश मुनकरात और बेहयाइयों को फ़रोग देने की और उसको फैलाने की नापाक कोशिशें की जा रही है। मुस्लिम माशरे के अरबाब मजाज और ज़िम्मेदारों के हाथों से उनकी
घर वालों की कमान इख्तियार निकलती हुई नजर आती है, बल्कि निकल चुकी है। कमान इख्तदार सुना था आपने भाई, कमान इख्तदार की कमान संभाल लिया, इख्तियार की कमान है। घर के इख्तियारात जो होते हैं, घर का बंदा, घर का बड़ा, घर का मुख्तार होता है, इख्तियारात वाला होता है, यानी पावर्स होते हैं उसको, लेकिन ये कोई पावर्स नज़र नहीं आते आज ना। उसको ये इख्तियार उसके अपने इख्तियार में मालूम होता है कि वो अपने घर के बच्चों को, नौजवानों को ऐसे बेहयाई के मकामात पर जाने से और बेहयाई के कामों को करने से और ऐसे मकामात पर जाने से रोके, अपने घर की ख्वातीन को वैसे मकामात पर जाने से रोके जिनकी वजह से उनकी आखिरत बर्बाद होती है। जानते बूझते भी कि वहाँ पर घर की ख्वातीन निकलती हैं, उनके वहाँ पर न सिर्फ बेपर्दगी बल्कि बेहयाई और मर्दों गैर मर्दों के साथ खलत मलत, मर्द जन का इख्तलात और मिक्स गैदरिंग जो होती है, बदनजरी होती है, धक्कम पेल होती है, गैर मर्दों के धक्के लगते हैं, लगाते हैं, ये सब कुछ। और ये सब कुछ ऐसी चीज नहीं कोई ढकी छुपी, इल्म में है, नॉलेज में, नजरों में है, जानते हैं, उसके बावजूद भी अगर रोकने की तौफीक नहीं होती या उसको बिल्कुल एक आम सी बात और नॉर्मल सी में अगर उसको यूं लेता है तो फिर उसके अंदर दयूसियत उस बंदे के अंदर आ गई है, दयूसियत उसके अंदर आ गई है कि बंदा अपने घर की ख्वातीन, अपने घर की बच्चियों और औरतों को बेपर्दा लेकर निकलता है, बेपर्दा घुमाता है, या उनकी बेपर्दगी इख्तियार करने पर सुकूत इख्तियार करता है, उनकी बेपर्दगी, घर की औरतों की बेपर्दगी इख्तियार करने पर खामोशी इख्तियार करता है, उनकी उनको कोई रोक टोक नहीं लगाता, न रोक टोक नहीं करता, खामोशी इख्तियार करता है, उसके उसको कोई इस पर कोई असर नहीं पड़ता इसका किसी किस्म का, ये दयूसियत है। और इस्लाम में इतनी सख्त तरीन मजम्मत बयान की गई है दयूसियत की कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दयूस जो होगा वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ पाएगा, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ पाएगा। और जन्नत की खुशबू ऐसे नहीं कि जन्नत को नाक लगाकर सूंघना पड़ता है, कि कोई भी चीज होती है भाई खुशबू आ रही है तो कहां सूंघाओ बोलकर नाक लगा के सूंघा जाता है, जन्नत की खुशबू ऐसी नहीं कि नाक लगाकर करकर सूंघा जाए, बल्कि जन्नत की खुशबू वो है कि पांच सौ साल की मसाफत की दूरी से सूंघी जा सकती, डिस्टेंस 500 साल का अभी होगा कि जन्नत पहुंचने अभी 500 साल लगेंगे तो जन्नत की खुशबू आने लगेगी। लेकिन फरमाया कि दयूस जो होगा वो जन्नत की जन्नत तो जन्नत जन्नत की खुशबू सभी महरूम। ये जो कुछ रमजानुल मुबारक के महीने में खुसूसियत के साथ ये जो कुछ हो रहा है इस पर रोक लगना चाहिए। जिम्मेदार जिसको जिस तरह के अल्लाह तबारक व ताला ने ताकत दी, इख्तियार दिया, पावर दिया है, सियासी ताकत, सियासी पावर और इख्तियार जिनको अल्लाह ने दिया उनकी जिम्मेदारी भी बनती है। इल्म अल्लाह तबारक को ताला ने दिया तो वो इल्म के अपने इल्म को जाहिर कर वो
अपने मनसब का फरीजा अदा करे। ताकत व कुव्वत और असर व रसूख अल्लाह तबारक व ताला ने दिया है, तो वो उसका इस्तेमाल करे, उनका इस्तेमाल कर कर इन चीज़ों का सद्देबाब होना चाहिए। खरीद व फरोख्त का मामला खरीद व फरोख्त की हद तक रहे, लेन देन का मामला बाजार लगते हैं बाजार बाजार के हद तक, खरीद व फरोख्त की हद तक रहे। उनमें ये सब बेहयाइयों को जो कुछ हर आए दिन नए नए अंदाज में जो उसकी वजह हम अवामुन्नास उम्मत मुस्लिमा का जो आम तबका यही बनते हैं, अगर ये तवज्जो उस तरफ ना देते, उसको एंटरटेन न करते, उस जानिब रागिब न होते, फेल हो जाता। फिर वो इस तरह की फिर किसी को हिम्मत नहीं होती आगे मजीद उसको और बढ़ाने और फ़ुरूग देने की। बहर कैफ क़ुरब क़ियामत है, क़ियामत की क़ुरबत है, फितनों का दौर, मजीद फितने बढ़ रहे हैं, बेहयाइयाँ उरूज पा रही हैं। क़ियामत की अलामतों में से बेहयाई आम हो जाएगी, जिना बदकारी आम हो जाएगी, इल्म उठ जाएगा, अमल का फुकदान हो जाएगा, अदल व इंसाफ का खात्मा हो जाएगा, दयानतदारी खत्म हो जाएगी, खियानत बढ़ जाएगी, खियानत आम हो जाएगी। ये सब कियामत की अलामतें, लेकिन कियामत की अलामतें कहकर हाथ पे हाथ धरे खामोश रहना नहीं, हमें हमारी अपनी जो जिम्मेदारियां हैं बहैसियत मुसलमान, बहैसियत एक जिम्मेदार, उन जिम्मेदारियों को अदा करते रहना, हमारे अपने आखिरी दम तक भी हमारी अपनी उन जिम्मेदारियों को अदा करते रहना ना हो हमारी जिम्मेदारी, वरना अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में पुरसिश है, पूछ है जिम्मेदारियां अदा न करने वाले से। जिम्मेदारियां अदा किया है तो फिर अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह मादूर है बंदा, उसने अपनी जिम्मेदारी तो अदा की। वमा अलैना इल्लल बलाग, यही तो कहा, अंबिया अलैहिस्सलाम ने भी अपनी जिम्मेदारियां अदा की, नबियों और पैगंबरों ने भी अपनी जिम्मेदारियां, पैगंबराना जिम्मेदारियां अदा की उन्होंने, मानने वालों ने माना, न मानने वालों ने न माना। उन्होंने अपना ऐलान किया, वमा अलैना इल्लल बलाग, हमारे ऊपर तो पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी, हमारे ऊपर तो जो हमारी जो जिम्मेदारी है पहुंचाना ही हमारी जिम्मेदारी, तो ये पहुंचाने का जो काम है वो काम हम बराबर करते रहे, वो काम में कोताही नहीं आनी चाहिए। तो मैं अर्ज कर रहा था कि रमजान मुबारक के जब आखिरी अय्याम आते हैं, वो जो कुछ इबादतें रमजान के इब्तदाई दिनों में जो कुछ थी, रमजान के आखिरी दिनों में मजीद इबादतों में इजाफा हमें शरीयत में ने दिया है जी। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और पूरे रमजान मुबारक का हुजूर का एहतमाम जी, लेकिन बिलखसूस जब रमजान मुबारक के जब आखिरी रातें आ जाती हैं, आखिरी अशरा आ जाता है, मजीद इजाफे इबादतों के जो इजाफे हैं, नमाज तहज्जुद के मजीद रकातों की इजाफा और दीगर इबादतों के साथ एतिकाफ की इबादत का सवाब, इबादत का इजाफा है एतिकाफ की इबादत, ये इजाफे हैं। ये नहीं कि रमज़ान का अब आखिरी दहा जो आ गया, हम और मज़ीद गफलतें हमारी बढ़ती जा रही हैं। अल्लाह तबारक व ताला का जो इरशाद मुबारक मैंने इब्तदान आयत करीमा तिलावत की, वसारिउ इला मग़फिरतिम मिन रब्बिकुम, अल्लाह पाक ने फरमाया कि और तुम तेज़ी के साथ दौड़ पड़ो अपने रब की बारगाह से मग़फिरत को हासिल करने के लिए, और उस जन्नत को पाने के लिए तुम सुरअत और तेजी अख्तियार करो। वह जन्नत अर्द हस्समावात वल अर्द, वो जन्नत
उस जन्नत को पाने के लिए, जिस जन्नत की चौड़ाई, जिस जन्नत की आर्दोहा, जिस जन्नत की चौड़ाई आसमानों और ज़मीन के बराबर, आसमानों और ज़मीन के बराबर, उस जन्नत को पाने के लिए तेज़ी से दौड़ पड़ो। फरमाया किसके लिए तैयार की गई है वो मग़फ़िरत, किसके लिए तैयार की गई है वो मग़फ़िरत के ख़ज़ाने, किन के लिए रखे गए हैं वो जन्नत, अल्लाह तबारक व तआला ने किन खुश नसीबों के लिए तैयार की है। फरमाया उइद्दत लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए तैयार किए गए, मुत्तकीनों के लिए तैयार की गई हैं। आप रमज़ान मुबारक के रोज़ों के आगाज़ आपने किया, इब्तिदा में आपने समाअत फरमाया शुरू रमज़ान में, जी कुतिब अलैकुमुस्सियाम, अल्लाह पाक ने फरमाया तुम पर ऐ ईमान वालों रोज़ों को फ़र्ज़ किया गया है, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकीन में शामिल हो जाओ, ताकि तुम मुत्तकीन में शामिल हो जाओ, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। मुत्तकीन में शामिल हो जाओगे तो फिर उइद्दत लिल मुत्तकीन, वो जन्नत जिसकी चौड़ाई आसमानों और ज़मीन के बराबर, और वो मग़फ़िरत के ख़ज़ाने, उइद्दत लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए तैयार किए गए हैं, वो तैयार किए जा चुके हैं। तुम मुत्तकीन में शामिल होते जाओ और उस ज़ुमरे में शामिल होते जाओ, तुम्हारे लिए वो जन्नत तुम्हारा इंतज़ार कर रही है, वो मग़फ़िरत के ख़ज़ाने तुम्हारे मुंतज़िर। ये रमज़ान मुबारक के आखिरी अय्याम में इस अज़ीज़ और महबूब, इस मेहमान की आमद और उसकी आमद के बाद फिर उसकी जुदाई का मौका करीब से करीब तर आ रहा है। एक ईमान वाले के लिए बहुत बड़े सदमे का और बड़ी रंजीदगी का और गम का, उदासी का सबब बनता है ये मौका, ये साथें कि ये इनायतें जो कुछ, ये सरफराजियां जो कुछ हो रही थी, अब ये सरफराजियों का सिलसिला अल्लाह की इनायतों का, वो रहमतों बख्शिश के ख़जानों के यूं लुटाए जाने का। शैतान बंद कर दिए गए थे, शैतानों को बेड़ियों में जकड़ दिया गया था, वो भी आज़ाद हो जाए, जन्नत के दरवाज़े खुले पड़े थे, जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर दिया गया था, अब जहन्नम के दरवाज़े भी खुल जाएंगे। जन्नत के दरवाज़े जो खोल दिए गए थे, वो इनायतें हमसे फिर रमज़ान की वजह से जो कुछ हमारे लिए जारी व सारी थी, वो उनसे महरूम हम हो जाएंगे। रमज़ान की जुदाई का जुम्मतुल वदा, आखिरी जुमा, इसीलिए एक विदाई जुमा, एक विदाई का जो लफ्ज़ होता है, अलविदा का जो लफ्ज़ होता है, ये लफ्ज़ खुद बताता है किसी महबूब को विदा करने का मौका है, किसी अजीज़ को विदा करने का, उसको सी ऑफ करने का मौका है। अल्लाहु अकबर। तो मोहब्बत किसी से, कोई अजीज़ आपका हुआ हो तो उसको एक तवील अरसे तक, साल के 11 महीनों तक, हफ्ता भर नहीं, महीना भर नहीं, साल के 11 महीने, 11 महीनों के तवील अरसे तक जुदाई है जी, फिर उसके बाद मिलना यकीनी नहीं है, वो तो आएगा, हम रहेंगे या नहीं रहेंगे। आज हैं अमल का मौका है, तेज़ी के साथ अल्लाह की रहमत और मग़फ़िरत के ख़ज़ानों को लूटने के लिए दौड़ने का मौका है, वो तो आएगा, लेकिन हम इस मकाम पर नहीं होंगे कि हम दौड़ सकें। हम दारुल अमल से दारुल जज़ा की तरफ मुमकिन है मुंतकिल हो जाए। आज दारुल अमल है, अमल का मकाम, अमल की जगह है, यहाँ से जब गुज़र कर जाएंगे तो वहाँ अमल की जगह नहीं, जो किया गया अमल है, जो कुछ किया है अमल, उसका बदला पाने की जगह दारुल जज़ा, उसकी तरफ, उस तरफ कूच कर कर चले गए तो फिर रमज़ान तो आएगा, लेकिन रमज़ान की रहमतें और बरकतें वो लूटेंगे जो ज़मीन के ऊपर होंगे। अगर हम ज़मीन की ग़िज़ा बन गए तो हमारे लिए तो फिर यही रमज़ान आखिरी रमज़ान है, और यही जानकर
यही समझकर हमको चलना है। वहां पर तो ये बात बताई गई ये कि अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज होते हैं, सजदा किया तो फिर जिंदगी की नापायदारी का वो यकीन कि भी सजदे से सर उठाने का यकीन नहीं, सजदे से सर उठाया तो फिर वापस दूसरे सजदे में सर टिकाने का यकीन नहीं है। इस दुनियावी जिंदगी की नापायदारी है ये, वो कमजोर रिश्ता है जिंदगी का जो किसी भी आन किसी भी लम्हे किसी भी सेकंड एक आन की आन में ये रिश्ता टूट सकता है। ये रमजान, रमजान का आखिरी जुमा, विदाई जुमा, अलविदा जुमा, और खसूसियत के साथ फिर जैसे मैंने बताया मजीद एहतमाम है आखिरी दिनों में, जहाँ पर हमारी रगबतें मस्जिदों से इबादतों से कम होकर बाजारों की तरफ रगबतें बाजारों की तरफ तवज्जो बढ़ जाती है, लेकिन वहाँ पर हमारे लिए अल्लाह की इबादत की तरफ मजीद बढ़ने के लिए हमारे लिए उस तरह का शरीयत ने वो कुछ हमें दिया है। रमज़ान के मुकम्मल आखिरी 10 दिन एतिकाफ की सूरत में दिए गए, फिर रमज़ान की आखिरी 10 दिनों की ताक रातें 5 रातें, उन रातों को शब कद्र की तलाश और तहर्रिय लैलतुल कद्र शब कद्र की जस्तजू और तलाश का हुक्म दिया गया कि उस एक रात को तलाश कर लो, उस एक रात को इबादतों का एहतमाम कर लो, 84 बरस की इबादत से ज़्यादा सवाब तुमको मिल जाएगा। तो वो रग़बतें वो दिलचस्पी बढ़ाने के लिए ये सब कुछ दिया गया। और फिर जहाँ पर बख्शिश की बात थी, जहन्नम से आज़ादी मिलने की बात थी, रमज़ान के तमाम दिनों में जो कुछ बंदों को जहन्नम से आज़ादी मिली, रमज़ान के आखिरी अशरे में उसकी तदाद मज़ीद बढ़ जाती है। और फिर रमज़ान की जब आखिरी रात आती है, आखिरी रात आती है जो लैलतुल जायज़ा, जी चांद रात बोल के उसको तो पूरी तबाही और बर्बादी का सामान हो गए, चांद रात जी गोया मुकम्मल तौर पर शरीयत के खौल से तुम्हें आज़ाद कर दिया गया है, बस चांद रात, माज़अल्लाह गैरों को क्या मैसेज दिया जाता, इससे क्या मैसेज जाएगा, बस ये ख़त्म हो गया, ये मौज मस्तियों का टाइम इनका शुरू, मौज मस्तियों का तसव्वुर नहीं है इस्लाम में, शरई हदूद में तहजीब और शाइस्तगी के साथ खुशियों के इजहार के मौके दिए गए, बद तहजीबी बदतमीज़ी और मौज मस्तियों बद अखलाकियों बेहयाइयों का कभी भी ये तसव्वुर इसकी गुंजाइश इस्लाम में नहीं रखी गई। लेकिन ये माहौल जो कुछ आज अवाम के दरमियान में चल पड़ा है ये काबिले इस्लाह है। हम जहाँ तक ये पैगाम जा रहा है वो कोशिश करें अपने आप को इससे दूर करें, अपने आप को इससे दूर रखें, अपनों को इससे दूर रखें, तो ये कोशिशें इसी से वो कुछ हो सकता है जिसकी हम तमन्ना करते हैं। एक हमारे एक इज्तिमाई मुसलमानों के इज्तिमाई आमाल, इनफरादी अमल एक होता है इनफरादी अमल, लेकिन एक इज्तिमाई मुकम्मल सोसाइटी और मुस्लिम उम्मा का जो एक इज्तिमाई जो अमल होता है वो एक दूसरों के लिए एक मैसेज बनकर जाता है, एक पैगाम बनकर जाता है कि इससे क्या मैसेज दूसरों को गैरों को क्या मैसेज जाएगा। इस बात को गौर करने की ज़रूरत। आखिरी अय्याम रमज़ान मुबारक के आखिरी दिन आते हैं तो ये ताकरातों का अहतमाम है, नमाज तरावी का सिलसिला तो पहले ही रमज़ान चांद देखकर शुरू करना है, चांद देखकर रोकना है,
इब्तदाए रमज़ान से इख्तिताम रमज़ान तक तरावीह की 20 रकातें हमको पढ़नी हैं। मज़ीद एक वक्त तहज्जुद जो है, यह आप साल तमाम में उठना यह आपकी बस की बात है, लेकिन आपने बना लिया है कि आपके बस की बात नहीं है जी। गैर कौमों में उठने का तसव्वुर है, 4 बजे रात उठने का तसव्वुर है उनके, अपने 4 बजे रात को उठकर उनके अपनी जो कुछ करते हैं शिर्किया आमाल या उनके अपने हिसाब से, फिर वही नहीं बल्कि ऐसी मशक्क़त के वो ठंडे ठंडे पानी से स्नान करने का भी यानी गुसल करने का भी उनके पास ठंडा पानी ये लिया कि उंडेल लिया, इतनी मशक्क़त बर्दाश्त आपके लिए। तो आपकी अगर गुसल आपका टूटा नहीं है तो पानी वुजू, आप सिर्फ वुजू से आप पाक हो जा रहे, अल्लाहु अकबर। अगर तबीयत की खराबी है वुजू की भी गुंजाइश नहीं है, तबीयत इजाज़त नहीं देती, तबीयत बिगड़ने का खदशा है, तो फिर तयम्मुम है आपके लिए। दीवार पर एक हाथ मारे बस चेहरे पर पूरा फेर लिए, दूसरा हाथ मारे हाथ पर कोहनी से हाथ पर फेर लिए, आप पाक हो गए, पाक हो गए आप, नापाकी दूर हो गई आपकी। यतयम्ममु लिरफाइल हदफ, मैं तयम्मुम कर रहा हूं पाकी हासिल करने के लिए, बस खत्म। आम दिनों में बस की बात है लेकिन बस के बाहर आप तसव्वुर करते हैं, अरे अपने बस की बात नहीं। अरे तहज्जुद तो तहज्जुद, फजर के लिए भी यही बोलता भाई, फजर में कहाँ से होता भाई उठना, अस्तग़फिरुल्लाह। ईमान वाले की बोली नहीं होती ऐसी। बरमला फिर ऐलान भी करता फिर रहा है जी अपने गुनाह का ऐलान, यानी फजर में उठना भी नहीं होता अपने से, मैं इतने बजे उठता हूँ, ये जो भी बोल रहा है ना, अपने गुनाह को वो ऐलान कर कर लोगों में फैला रहा है। गुनाह का ऐलान करना बड़ा गुनाह से बड़ा गुनाह है। हदीस पाक में जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मुजाहिरून कुल्लुहुम फिन्नार, यानी अपने अलल ऐलान गुनाह करने वाले, अपने गुनाह को का इजहार करने वाले, या अलल ऐलान बज़ाहिर और अलल ऐलान गुनाह का इरतिकाब करने वाले, गुनाह कर कर गुनाह को जाहिर करने वाले, शारहीन हदीस मुहद्दिसीन फरमाते हैं ये सब अल मुजाहिरून में आते हैं। अल मुजाहिरून ये सब के सब, कुल्लुहुम फिन्नार, सारे जहन्नमी हैं। ये जो है ये मेरे अपने से फजर में नहीं होता भाई उठना, ये जो है ना गोया ये ऐलान कर रहा कि मैं फजर नहीं पढ़ रहा हूँ, फजर की नमाज पढ़ना नहीं होता मेरे से, उठ के कज़ा कर लेता होगा ये होता, ये तो अपनी शरीयत पर अमल कर रहा है, तबीयत पर अमल कर रहा है। शरीयत पर अमल ये है कि नमाज उसके अपने वक्त मुकर्रा पर फ़र्ज है। इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबम मौकूता, उसका जो वक्त अल्लाह तबारक व ताला ने जो वक्त रखा है उस वक्त पर तू पढ़ेगा तो वो शरीयत है। नहीं मैं सुबह 9 बजे पढ़ता हूँ, उधर दस्तर लगते रहता, मैं इधर 2 रकात मार लेता हूँ, ये शरीयत पर तबीयत पर अमल कर रहा। कभी हो जाए ऐसा अपनी अपना जो फजर के लिए बेदार होने का जो अपनी सी जो कोशिश होती है, भाई ड्यूटी को जाना है 2 घंटे बाकी है अभी, क्या करता बेगम को बोलता, अम्मा को बोलता, अलार्म लगा लेता, इतने बजे मेरे ड्यूटी को जाना है, आधा घंटा पहले का अलार्म सेट कर कर कान के करीब रख के सोता, उठना है मेरे को। अगर अलार्म बज गया, बीवी नहीं उठाई, उठ के फिर डांटता, बोला था ना मैं मेरी ड्यूटी चले गई आज, फुला चले गई, ड्यूटी को डां अम्मा को तक डांट देता, आज मेरी ड्यूटी चले गई फुला। अब क्या तनख्वाह कट होती ना, सैलरी डिडक्ट होती, सेठ के बातें सुनना पड़ता, बॉस के बातें सुनना पड़ता, इसके वजह से इतना डर। अब यह रोजाना का रूटीन बना लिया, माहौल बन गया है, फजर गायब, और बड़ा मुतमईन है कि मैं बड़ी पाबंदी से पूरा 5 वक्त की नमाज हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह जी। कितने बजे? 10 बजे हो रही फजर की नमाज का वक्त, वक्त मुकर्रर करने वाले तुम है, अल्लाह है,
फजर का वक्त अल्लाह ने क्या मुकर्रर किया? जो अल्लाह ने मुकर्रर किया वही वक्त। कभी हो जाए, एक कोशिश कर लिया, आपने ये रखा, अलार्म भी रख लिया जी, उसके बावजूद भी ऐसा कुछ हो गया, गलबा नींद का ऐसा कि अलार्म की बजा लेकिन महसूस नहीं हुआ और आंख लग गई और फिर बेदार नहीं हुई। सूरज निकलने के बाद आंख खुली, इस्तिग़फ़ार, दिल पर वो सदमा भी होनी चाहिए कि नमाज क़ज़ा हुई, तौबा और इस्तिग़फ़ार कर ले तब नमाज क़ज़ा करे, तो ये नमाज क़ज़ा बराबर फिट होती। रोज़ाना का आप अपना शेड्यूल बना लिए जी, यही आपको तो अदा करना है, ये क़ज़ा का आप शेड्यूल बना लिए तो ये तबीयत नहीं, शरीयत चाहिए, शरीयत पर अमल करो। तुम्हारी अपनी तबीयत पर अमल नहीं चलेगी, शरीयत पर अमल करना मकसूद है अल्लाह उसके हबीब को। बहर कैफ, तो ये अब सहर का मामला, सहर का वक्त तहज्जुद का वक्त है, एहतमाम तहज्जुद जी, रोज़ाना जब उठना ही है, सहर को उठते ही हैं, उठ उठ कर सहर करते, वो वक्त तहज्जुद का वक्त, नमाज तहज्जुद का एहतमाम आप कर लें, एहतमाम कर लें वो, और उठने की वो आदत के सिलसिले को बरकरार रखें, तो फिर आगे भी आपको न सिर्फ फजर की नमाज बल्कि तहज्जुद की नमाज को भी उसके अपने वक्त पर पढ़ने की आपको एक अजीम तर सआदत की आदत आपकी बन जाएगी। ये एक ट्रेनिंग और तरबियत का महीना है, बहुत सारी एक अहम तरीन नूरानी तरबियत इस महीने में होती है, लेकिन हमारी तवज्जो नहीं जाती उस जानिब, जिसकी वजह से हमारे अंदर कोई ट्रेनिंग और तरबियत और कोई तब्दीलियाँ आती हुई नज़र नहीं आती। कई रमज़ान आ रहे हैं और जा रहे हैं और हम जूं के तू जैसे के वैसे बरकरार जी, सब कुछ हट सकता, मैं अपनी जगह से नहीं हट सकता, ये माहौल बना। रमज़ान मुबारक के आखिरी अय्याम, विदाई जुमा, एहतमाम इबादत, अल्लाह ताला की बारगाह से मगफिरत के खजाने लूटने के लिए दौड़ पड़ो, वसारिऊ जन्नत को पाने के लिए दौड़ पड़ो। कोताहियां लग्जिशें हुई हैं, यकीनन हुई हैं, यकीनन हुई हैं, लेकिन वो करीम की बारगाह में उसकी तलाफी के लिए ये बचे कुचे विदाई अय्याम में, रुखसती के अय्याम में, रमज़ान के हम अगर मेहनतें हम कुछ तवज्जो के साथ में ज़्यादा कर लें, अल्लाह ताला उनकी तलाफी कर कर फिर जहन्नम से आज़ादी का जो खुशखबरी का जो मामला है वो जहन्नम से आज़ादी का मुजदा हमें मिलेगा। लैलतुल क़द्र, शब क़द्र की जस्तजू और तलाश, यूँ तो तीन ताक रातें गुज़र चुकी हैं, अभी दो ताक रातें 27वीं और 29वीं शब बाकी है, उन रातों को गनीमत जानते हुए उनका अहतमाम शब क़द्र की जस्तजू और तलाश के तौर पर कर लेंगे। अल्लाह तबारक व तआला मुमकिन है कि शब क़द्र की इबादत का जो अजर व सवाब है कि मन क़ाम लैलतुल क़द्र ईमानन व इहतिसाबा गुफिर लहू मा तक़द्दमा मिन ज़म्बी, जिसने शब क़द्र को ईमान के साथ और सवाब की उम्मीद लेकर एहतिसाब के साथ शब क़द्र का एहतमाम किया, क़ियाम शब क़द्र किया, इबादतों का एहतमाम किया, उसके साबिका गुनाहों की मगफिरत हो जाती है। ये मगफिरत उसकी जस्तजू, फिर रमज़ान मुबारक के अख्तिताम के साथ अपने रोज़ों की अल्लाह ताला की बारगाह में कबूलियत की दुआओं के साथ साथ रोज़ों की कबूलियत के लिए फितरा है, फितरे की अदायगी का एहतमाम, उसका एहतमाम करें जी, फितरे का एहतमाम अपनी जानिब से और अपनी नाबालिग औलाद की तरफ से, ये सारे घर वालों की तरफ से फितरा निकाला जाता है, उस फितरे की अदायगी का एहतमाम करें। इसकी बड़ी ताकीद इसलिए कि रोज़ों की कबूलियत फितरे की अदायगी पर मौकूफ़ है। अल्लाह के हबीब ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदों के रोज़े ज़मीन और आसमान के दरमियान में मुअल्लक और लटके हुए होते हैं जब तक कि उसका फितरा अदा न किया जाए, फितरे की अदायगी का भी एहतमाम करें। अल्लाह तबारक व ताला में तौफीक खैर अता फरमाएँ, रमज़ान मुबारक की इबादत को अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाएँ, रोज़ों को कबूल फरमाएँ,
तिलावत क़ुरान और तरावीह और तहज्जुद के जो कुछ अहतमाम हुए हैं, मौला अपने लुत्फ़ व करम से अपनी बारगाह में इन्हें कबूल फरमाए, हमारी अपनी मग़फ़िरत का सबब और ज़रिया बना दे। आमीन बिजाही सैयदिल मुरसलीन व सल्लल्लाहु तआला व सहाबी अजमाईन। अल्हम्दुलिल्लाह। सात बजे ने इंशाअल्लाह मुस्तान शब क़द्र, कल शब क़द्र है हफ्ता, तो इंशाअल्लाह नमाज ईशा की जमात 9 बजे होगी शब क़द्र को, और क़ुरान का ख़त्म भी है, ख़त्म क़ुरान जो 2 पारे का सिलसिला था, और ख़ुसूसी दुआ भी होती है ख़त्म क़ुरान के मौके पर, की जाने वाली दुआ के मौके पर अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह से 40,000 या 70,000 फ़रिश्ते नाजिल होते हैं ख़त्म क़ुरान के मौके की दुआ पर आमीन कहने के लिए, बड़ी मुबारक महफ़िल होती है। और इसी तरह से नमाज तहज्जुद में भी जो क़ुरान पढ़ा जा रहा है उसका ख़त्म आखिरी ताकरात को 29वीं शब को होता है, तहज्जुद का ख़त्म क़ुरान जब भी ख़ुसूसी दुआ होती है। और इंशाअल्लाह मुस्तआन ईद की नमाज़, ईदुल फ़ितर की नमाज मस्जिद हाजा में 7 बजे ठीक ठहरेगी, 6:30 बजे से बयान होगा और 7 बजे इंशाअल्लाह ईद की जमात होगी इंशाअल्लाह। और नमाज तहज्जुद का सिलसिला ख़त्म क़ुरान होने के बावजूद भी चांद रात तक, चांद रात को भी